મહેલા હાઉસિંગ ટ્રસ્ટે લાલ દરવાજા ટર્મિનસ પ્લેટફોર્મ નંબર સાત અને આઠ પર ખસના પડદા લગાવી કુલ બસ સ્ટોપ બનાવવામાં આવ્યું છે સૂકા ઘાસમાંથી બનેલા ખસના પડદાનો ઉપયોગ કરીને બનાવેલા આ કુલ બસ સ્ટોપના કારણે બસ સ્ટોપ પર મુસાફરોને રાહત મળે છે આ કુલિંગ બસ સ્ટોપ એવી જગ્યાએ પસંદ કરવામાં આવ્યું છે જ્યાં દરરોજ ત્રણ થી વધુ મુસાફરોની અવરજવર રહે છે અહીં વિદ્યાર્થીઓ ગૃહિણીઓ મજૂરો તથા અન્ય લોકો આ રૂટ પર મુસાફરી કરે છે अहमदाबाद म्यूनसिपल ट्रांसपोर्ट सर्विस के द्वारा लाल दरवाजा टर्मिनल पर प्लेटफॉर्म नंबर सात और आठ पर महिला गुजरात हाउसिंग सेवा ट्रस्ट द्वारा कूलिंग सेंटर बनाने में आया है ये कूलिंग सेंटर का जो एरिया है 45 मीटर में बीचों बीच शेड बनाने में आया है इसमें दो पानी की मोटर का यूज किया गया है और इसमें चार पाइपलाइन डाली गई है जिसमें पानी का जो उपयोग है वो तीन हज़ार लीटर का होगा और साथ ही साथ में ये 11 से 7 बजे तक चालू रहेगा इससे इसकी समस्त जवाबदारी पीपी धोरण पर ट्रस्ट की रहेगी जिसमें उसकी सार संभाल हो कि मेंटेनेंस हो कि इसकी लोगों के लिए जो सुविधा है समस्त ट्रस्ट संभाल करेगी इसके साथ ही साथ में यहाँ पर जो गर्मी है उससे लोगों को बहुत राहत मिलेगी गर्मी में जो इस भयंकर गर्मी की वजह से जो बीमारियां हैं या लू लगने जैसी जो है उससे भी लोगों को मुक्ति मिलेगी साथ ही साथ में यहाँ पर हमारे अहमदाबाद म्यूनिसिपल ट्रांसपोर्ट के चेयरमैन श्री द्वारा हमारे जो एम के की ड्राइवर है उनको ठंडी बॉटल का वितरण किया गया है जिससे कि वो अपना पानी भर के और ठंडा पानी पी सके साथ ही साथ में इस कार्य के लिए गुजरात महिला हाउसिंग ट्रस्ट को और साथ ही साथ में चेयरमैन श्री धरम सिंह भाई को बहुत बहुत अभिनंदन देती हूँ और इसके लिए आगे भी इस प्रकार के प्लेटफॉर्म पर प्लान के लिए गर्मी से बचने के लिए किए जाएंगे वदू जाहिर परिवहन न उपयोग करे दिशा में एम टी एस कदम है आगामी समय महर न बस स्टॉप पर कुलिंग व्यवस्था उचारणा ब्यूरो रिपोर्ट गुजरात तक